वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज इस वीडियो पे मैं ड्रॉ करने वाला ओल्ड ब्रिज। तो इस वीडियो में मैं एक लैंडस्केप ड्रॉ करने वाला हूँ। फुल वाटर कलर ट्यूटोरियल है। एक ओल्ड ब्रिज का पोर्ट्रेट पे ड्रॉ करने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को जल्दी से जल्दी स्टार्ट करते हैं।
अपने दोस्तों का शेयर कीजिए, कमेंट में लिखिए वीडियो कैसी बनी है। और अगर आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा देना, ताकि आने वाली जो मेरी अच्छी से अच्छी वीडियो है वो आपको आसानी से मिल सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।